बाबू भैया खांसी बहुत हो रही है, क्या करूं? जाकर मेरे बाटले से 2 घूंट मार ले जा। क्यों? दारू पीने से खांसी चली जाएगी? अरे दारू में मेरा बाप का गराज चला गया, पूरा प्रॉपर्टी चला गया, खुद मेरा बाप चला गया, तेरा खांसी क्या नहीं जाएगा रे? लाओ फिर तो जल्दी दे दो।